दोस्तों एबीसी इंस्टीट्यूट में आपका स्वागत है। आप देख सकते हैं ये एसी पीसीबी बोर्ड है जो स्टूडेंट्स के पास था, जो नए नए आए उनसे ये रिपेयर नहीं हो पा रहा था, उनको समझ नहीं आ रहा था, उसमें 12 वोल्टेज नहीं आ रही थी। तो अब ये जो पुराने स्टूडेंट्स हैं उनके पास गया है, ये देख सकते हैं आप लोग, ताकि उन्हें अच्छे से सिखा सकें। अगर उनसे भी नहीं हो पाता, इनको भी समझ नहीं आता तो सर के पास जाएगा। ये देख सकते हैं आप लोग, ये देखिए हर चीज़ स्टूडेंट्स जो न्यू को सिखाया जा रहा है, देख सकते हैं आप लोग। ये देखिए प्रैक्टिकल सब कुछ हो रहा है यहाँ पे।